हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग जानेंगे डॉल्फिन के बारे में कुछ ऐसे फैक्ट्स जिनके बारे में आपको जरूर जानना चाहिए। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन पर क्लिक कर लीजिए ताकि हम आपके लिए ऐसे अमेजिंग फैक्ट्स लाते रहें। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। फैक्ट नंबर 1, डॉल्फिन के पास दो पेट होते हैं, एक में वो खाना स्टोर करते हैं और एक में खाने का डाइजेशन होता है। फैक्ट नंबर 2, डॉल्फिन अपना खाना कभी चबाती नहीं है, वो सीधा उसे निगल जाती है। वो सिर्फ अपने दांतों का इस्तेमाल अपने शिकार को पकड़ने के लिए करती हैं। फैक्ट नंबर 3, जब एक डॉल्फिन सो जाती है तो वो अपने आधे दिमाग को बंद कर देती है और उसके ऑपोजिट वाली आंख को खोल लेती है, जिससे उन्हें पता चलता है कि उनके आसपास क्या हो रहा है। तो दोस्तों, आपको हमारी ये वीडियो कैसी लगी कमेंट सेक्शन में जरूर बताएगा और अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा और अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर कीजिएगा। थैंक यू।